नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंडित द्रोणाचार्य शास्त्री। और आज मुझे लगा कि चलो कुछ वीडियो में लाइव बना करके आपके सामने लेकर के आऊं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि आजकल सर्दी का मौसम है और शरीर थोड़ा खुश्की सा बना हुआ रहता है। शरीर में जो हमारे जो स्किन है वो थोड़ा सा फट जाता है। और विशेष करके जो डायबिटीज़ के मरीज़ है और गठिया के मरीज, जिनको न्यूरो में प्रॉब्लम हो या कुछ भी इस तरह की है ना, जिनके नसों में दर्द होती है, जिनके नसों में वीकनेस है, जिनका स्मरण शक्ति कमज़ोर है, जिनके लीवर में प्रॉब्लम है, या कितने सारे नाम गिनाओ में रोगों के लिए ये अमृता बोलते हैं। इसको हम गिलोय भी बोल सकते हैं, त्रिधारा भी बोल सकते हैं, इसको चक्रवर्ती भी बोल सकते हैं। बहुत सारे इसके नाम है। जितना इसका नाम है दोस्तों, उससे अधिक कहीं इसके गुण है, इसकी शक्ति और सामर्थ्य है। इसको अमृता इसीलिए कहा जाता है कि ये अमृत के समान गुण वाला है। बस आवश्यकता है कि आयुर्वेद के इन चीज़ों को, इन गुणों को समझे और इनको यथावत बना करके इसके प्रयोग करने के ये जो तरीका है वो सीखे और बना करके दवाई को बनाए और बना करके अपने लिए खुद ही आप डॉक्टर बन जाए, किसी दूसरों के ऊपर आप डिपेंड न रहे। और जहाँ तक ताल्लुकात जो हम अंग्रेजी दवाई खा करके जो हमने अपने शरीर में वायु के प्रवृत्ति को बढ़ाया है, क्योंकि आपको पता हो या ना हो, ये जितने भी जो एलोपैथिक जो मेडिसिन है ये हमारे शरीर में धीरे धीरे कब्जियत को बढ़ाता है। और दोस्तों, ये जो एलोवेरा आज जो मैं आपको ये नुस्खा बताने जा रहा हूँ, ये उसी कब्ज को ये दूर करता है और विशेष करके आपके शरीर को हृष्ट पुष्ट और सभी प्रकार के दोषों को हर लेता है ये, इसीलिए इसका नाम अमृता है। आइए दोस्तों जानते हैं। मैं ये आज अपने खेतों से लेकर के आया हूँ और मुझे लगा कि चलो कुछ मैं डायबिटीज़ के लिए दवाई बना रहा हूँ। आपको मैं बता दूं कि अब मैं इसको बनाना, ये जो इसके ऊपर का जो कवर है ना दोस्तों, ये भी त्याज्य नहीं है। कुछ लोग इसको फेंक देते निकाल करके, तो वैसे इसको बिना निकाले भी हम इसको प्रयोग कर सकते, लेकिन मैं इसको निकाल इसीलिए रहा हूँ कि ये पथरी में बहुत अच्छा कारगर दवाई है। अब इसको हम बनाएंगे, ये जो ऊपर का जो कवर है इसको हम भस्म बनाएंगे। भस्म बना करके इसको हम पथरी के लिए जो दूसरे हमारे जो घटक है, पथरी के लिए जो दवाई है, उसमें यदि हम इसको भी प्रयोग करेंगे, उसमें बराबर मात्रा में यदि हम इसको भी लगाएंगे, तो मैंने देखा कि पथरी में बहुत अच्छा रिजल्ट इसका मिल जाता है। और वो दवाई का जो गुण है उसको तीव्र गति से बढ़ाने का ये काम करता रहा। इसीलिए मैं अब पथरी के अपनी दवाई में इसको भी मैं प्रयोग करने का प्रयास करता हूँ और प्रयोग कर रहा हूँ। दोस्तों, इसका मैं आज आपको मैं एक प्रयोग बताता हूँ, आप भी करके देखिएगा और आपको अच्छा लगेगा। ये गिलोय है, इसको इसी तरह से रखना है, बढ़िया संभाल के, थोड़ा सा इसको सुखा देना, हल्का सा इसको, बस धूप में न रखना, इसी तरह से छाँव में रखना है। और ये जरा सा ये सूख जाए ऊपर से, उसके बाद इसको ऐसे ही इसको संभाल करके किसी रस्सी के सहारे ऐसा करके इसको बांध कर रखना। ये ध्यान देना कि इसमें मॉइस्चराइज ना आ जाए, इसमें फंगस वगैरह ना आ जाए, ये थोड़ा ध्यान देना। तो ये इसमें कोई पानी वगैरह ना हो, हल्का सा ये मतलब कि अच्छी तरह से ये सूख जाए, मतलब इतना भी ना सूखे कि कोई राशि ना रहे, बस इतना सूखे कि ये बिल्कुल इसमें कोई तरल ऊपर के कोई पानी ना हो। और इसको ऐसे करके रख लेना। उसके बाद आपने क्या करना कि अश्वगंधा बाजार से ले आइएगा, ताज़ा अश्वगंधा मिल जाए अच्छी बात है, उसको भी ले करके ऐसे करके रख लीजिएगा। और ऊपर से आप ले आंवला जो है, ताज़ा आंवला मिल जाए तब तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो सूखे आंवला भी आप ले आ सकते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है कि तुलसी के पत्ते भी आपने लेके आना है। उसके बाद सवेरे जब आप उठेंगे, चाय पीने के जो टाइम होगा, तो इतना लंबा अगर तकरीबन भी ये 6 इंच का, अगर ये 6 इंच ये लेना है और 6-7 इंच ही आपने अश्वगंधा का जो जड़ है वो लेना है, अश्वगंधा लेना है। उसके बाद आपने 10 पत्ते अपने तुलसी के पत्ते, और आंवला जो है, आंवला भी आपने 2 दाने आंवले का लेकर के दरदरा सा कूटना है। दरदरा का मतलब होता है वो अभी पाउडर भी नहीं हुआ, लेकिन इसके अंदर कूटते कूटते अंदर का सभी जो हिसाब किताब है
अंदर का जो चीज़ें हैं वो निकल जाए बाहर, है ना। उसे दरदरा कूटना बोलते। तो ऐसे दरदरा कूट करके आपने 2 गिलास पानी लेना और एक कढ़ाई में या जहाँ पर हम चाय बनाते हैं जिस बर्तन में, उसमें आप डालिए 2 गिलास पानी और इस घटक को भी वहाँ पर डाल करके उबालते जाइए। जब आधा गिलास जब पानी अवशेष रहे तो उसको निकालिए, निकाल करके छान करके उसमें आप चाहो, यदि आप में डायबिटीज़ नहीं है तो आप चीनी डालिए, अगर डायबिटीज़ है तो आप काला नमक डालिए और ऊपर से आप पी लीजिएगा। तो यकीनन इस तरह से ये जो उपाय, यदि ये दवाई आप 3-4 महीने तक, 3-4 महीने की भी आवश्यकता नहीं है, 1 महीने ही आप अगर करेंगे तो आपके अंदर के जो सभी जितने भी जो दोष है, जिन दोष की वजह से सभी रोग होता है और हो रहा है, तो वो सभी रोग आपका निकल जाएगा। कोई एक रोग के यहाँ पर नाम ही नहीं है, तमाम तरह के रोग, किसी रोग के नाम, इसीलिए इसका नाम अमृता है कि अमृत के समान आपके शरीर को ये द्रवत्व प्रदान करता है, रस प्रदान करता है। वो रस ऐसा जो हर तरह की समस्या में आपको निजात देता है, चाहे वो गैस्ट्रिक हो, चाहे ब्लड प्रेशर हो, चाहे अपच हो, चाहे अनिद्रा हो, या कितने तरह के मैं आपको नाम गिनाऊं। ये कैंसर में विशेष घटक माना जाता है। इसके अंदर एक तेलिया कंद नाम करके कोई औषधि होता है, उसको शुद्ध करके वो और शुद्ध कुचला, इन दोनों को अगर हम इस गिलोय के, लेकिन ये हरा सा शुद्ध और ताज़ा होनी चाहिए, हरा बिल्कुल, इसको कूट करके यदि रोज काढ़ा बना करके पीते हैं तो कैंसर में भी कहते हैं कि जो दोष युक्त हमारा जो ब्लड है उस ब्लड को ये ठीक करता है और जो कैंसर, जिस सिम्टम कैंसर का जो है वो क्लियर करता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। एक बार आप अगर इसको बना करके खाएंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो हमारे जैसे जो वैद्य लोग इसमें कितनी मेहनत करते हैं, वो मेहनत का रंग कितना पावन होता है, कितना अच्छा होता है, आपको तब पता चलेगा। करने से ही पता चलता है दोस्तों, बातें सुनने से कुछ नहीं होता। मैंने आपको सुनाया, आपने देखा, समझा, और इसको एक बार आजमा करके देखिए, आपको यकीनन बहुत अच्छा लगेगा। और जब आपको अच्छा लगे तो मेरे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। जय श्री राम।